Hello everyone, my name is Deepak. I'm back with one more video. Okay, I have shared earlier the vocab on like NRC or CA related stuff. So as guys, main thoda sa vocab share karne wala hoon ki if someone is very experienced, how do you call that person in a standard word? If person is least experienced or probably is the beginner in the market, how do you call that person? If someone does spend a lot of money, what do you call that person? If person does not spend even a single rupee, is a very, very, you know, the conjuice kind of person, what do you call that person? So these are the small, small words which are the probably the daily usage word. Or mere ko lagta hai, there is only one way of, you know, like improving the vocabulary is to keep on revising, is to recall the vocabulary. Guys, do only 30 words in a week, but please do it 2 times, 3 times in a day. What I normally do is to keep on revising my vocabulary, because repetition is the mother of skill. People come out with thousands of new way or method. The best method is to use it. If you really want to improve your communication skills, if you want to improve your overall vocabulary kind of stuff, the only way, guys, that what I have done in my entire life, this has been very long period of time taking care of now English language, or have been the offline trainer for a very long period of time. So there is only one way of improving the overall vocabulary for me, which has worked a lot, is to keep on using it. Please start using vocabulary. Suppose if you are using a word beginner, start saying rookie, start saying apprentice, start saying neophyte, start saying tyro, beginner. So these are the kind of word which we can use when I'm talking to the people. So guys, let's start with the vocabulary. Dekhte hain aaj ke pehle word ko. सबसे पहले जो हमारे दो वर्ड हैं गाइस, वो एक एक तो है जिसको बिल्कुल एक्सपीरियंस नहीं है, और एक है जिसको बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है. तो मेरे को लगता है, इफ़ यू सी दैट, अगर आपको लगता है कि आप कहना चाहते हैं यार आई एम जस्ट द बिगनर इन दिस फील्ड, तो बिगनर वर्ड इज, मेरे को नहीं लगता उतना शानदार अच्छा वर्ड है. सो देर आर मैनी वर्ड्स विच वी कैन यूज, लाइक वी कैन सिंपली से दैट ही इज़ नोवाइस. नोव का मतलब नया होता है, नोव का मतलब होता है न्यू. जैसे आपने नोवल आइडिया सुना होगा, है ना, तो अगर मैं यहां पर लिखूं नोवल आइडियाज, तो नोवल का मतलब न्यू आइडियाज, राइट? सो नोवल होता है दोस्तों न्यू. तो नोविस हो गया द वन हु इज अ बिगनर इन द सोसाइटी, और प्रॉब्ली बिगनर इन एनी प्रोफेशन, एनी फील्ड. तो और भी बोल सकते हैं दोनों. अप्रेंटिस, मूवी आई है सॉर्सरर अप्रेंटिस निकोलस केज की, ठीक है. टायरो इज देयर, वी कैन. अगर देखिए, मैं बहुत यूज करता हूँ ईडीएम. इफ यू आर वेट बिहाइंड द ईयर इन टीचिंग प्रोफेशन, वेरी डिफिकल्ट टू फाइंड द जॉब फॉर यू. Wet behind the ears बहुत ही famous idioms है, ठीक है, जिसको हम use कर सकते हैं, which we can use when you're talking to the people. If you are wet behind the ear, you are rookie. Rishabh Pant rookie है भी, मेरे को लगता है धोनी was the veteran, Rishabh Pant is a rookie. तो यार मुझे लगता है कि अरविंद केजरीवाल in 2013 was rookie in politics. Now he has become seasoned politician. तो ये छोटी छोटी लाइनें जो मैं आपको बोल के बता रहा हूँ, इफ़ यू स्टार्ट यूजिंग दीज लाइन्स इन योर डेली कम्युनिकेशन, थिंग्स विल बी कम्प्लीटली डिफरेंट. या थिंग्स विल बी कम्प्लीटली मैजिकल. यू विल सी दैट यू आर गेटिंग दैट काइंड ऑफ कॉन्फिडेंस व्हेन टॉकिंग टू पीपल. सो गाइस, तो मैंने कुछ नए वर्ड बताए आपको. पहले तो इसको हम बिगनर देख लेते हैं. वेट बिहाइंड द ईयर, इसका मैं एक स्मॉल सिंपल वर्ड भी लिख देता हूँ, बिगनर, ठीक है ना. तो बिगनर भी होते हैं ये, ठीक है. तो देखिए, बिगनर के लिए कौन कौन से वर्ड हमने देखे, नोविस, अप्रेंटिस, टायरो, नियोफाइट, रूकी, ठीक है, वेट बिहाइंड द ईयर, बिगनर, और भी बहुत वर्ड है, फ्लैजलिंग, न्यूबी, कोल्ड, कैलो. सो देर आर एन नंबर ऑफ वर्ड विच यू कैन यूज व्हेन यू टॉकिंग टू द पीपल. बस द ओनली थिंग दैट आई वॉन्ट टू टॉक यू टू, आई वॉन्ट टू टेल माई पीपल दैट प्लीज डू नॉट यूज दिस वर्ड. स्टार्ट यूजिंग एट लीस्ट द नोवाइस, स्टार्ट यूजिंग अप्रेंटिस, टायरो, नियोफाइट. So please, please, please start using these kind of words. You will see that once you start getting the flavor of English language, if you have the yen for English language, एक जोश आ जाता है, zeal आ जाता है, you will see the things are happening automatically. चलिए, अगर कोई बंदे के पास बहुत experience है, जैसे मैंने क्या बोला line, Arvind Kejriwal in 2013 was a rookie politician, was a novice politician, he was neophyte, he was apprentice, okay? He was wet behind the ear. अब लेकिन मुझे लगते हैं कि वो क्या बन चुके हैं, अब वो अरविंद केजरीवाल now has become the seasoned politician. हाँ, मैं अभी veteran नहीं कहूँगा, because he does not have that much of experience. Seasoned होते हैं experienced, लेकिन veteran तो होता है the one who has spent his entire life. देखिए, मैं बोल सकता हूँ मोदी is a veteran politician,
Lal Krishna Advani is a veteran politician. There are a lot of other politicians who have spent their entire life in politics. Or Sachin Tendulkar is a veteran cricketer. Dhoni is a veteran cricketer. Yuvraj Singh is a veteran cricketer. So veteran होते हैं जो बहुत ही experience होते हैं guys. और जो novice होते हैं या tyro होते हैं वो होते हैं beginner. ठीक है? तो आप कभी भी आपको मौका लगे if you get a chance to you know speak this word किया अभी आप experience नहीं हो तो अभी आप novice हो अभी आप apprentice हो अभी आप wet behind the ear हो और जैसे मैं बोलना चाहूँ यार this has been very long period of time. So I am not saying I am the veteran of you know the education system, but I am now the seasoned faculty. I can proudly say that I am seasoned faculty right now. चलिए दो वर्ड देखें अब कुछ और वर्ड देखते हैं गाइस. अगर कोई मानिए बहुत ज़्यादा खर्चता है जैसे मानो वैसे मेरे घर पे मैं कई बार कहता हूँ यार यू गाइज हैव बिकम स्पेंड थ्रिफ्ट यानी आप बहुत ज़्यादा खर्चने लगे हो. तो अगर कोई बहुत ज़्यादा खर्चता है गाइस तो उसको हम बोल सकते हैं स्पेंड थ्रिफ्ट. उसको हम बोल सकते हैं you become extravagant, the extravagant lifestyle of Ambanis, the extravagant lifestyle of movie star, you know they have become, you know मैंने देखा यार करोड़ों रुपए एक दिन में खर्च देते हैं. ठीक है, the extravagant lifestyle, the you know और बोल सकते हैं they are squandering their money. मैं हमेशा इंग्लिश में बोलता हूँ एक वर्ड, please do not squander your time. ठीक है, do not squander your time. There is only one thing which is very limited to all of us and that is time. So the only thing that you need to give a lot of value and that is time, I believe. So please do not squander your time. The one who squander is called squanderer. It means that is wasting. Okay? He's a prodigal son. Prodigal matlab jo bahut zyada paise kharchte hain. So guys, hamare paas char word hai which we can use when we are talking to the people ki ye bahut kharchta hai. That word is the spendthrift, extravagant, prodigal and the squanderer, right? So these four word can be used to for those people who does spend a lot of money. अच्छा उससे कम जो खर्चते हैं यानी अब कंजूस नहीं है जैसे आप और हमारे जैसे लोग. ठीक है, we do not spend so much. We are not miser to an extent, but we do not spend so much. So जो कम खर्चते हैं जिसको मैं बोलता हूँ यार कि कम खर्चने वाला. ठीक है, इसको अगर मैं बोलूँ इसको मैं बोलूँगा कम खर्चने वाला. तो कम खर्चने वाले जो होते हैं दोस्तों उसको हम बोलते हैं थ्रिफ्टी. जैसे मैं कहूँगा बीइंग थ्रिफ्टी यू कैन सेव अ लॉट ऑफ मनी. जैसे कई बार लोग बड़े थ्रिफ्टी होते हैं रोज हर रोज 100-100 रुपये जमा करते हैं किसी तरह सम हाउ दे आर मैनेजिंग देयर फैमिली दे आर सेविंग मनी. तो किसी तरह वो अपने आप फैमिली चला रहे हैं बहुत ज़्यादा सोच समझ के खर्च रहे हैं. दोज पीपल कैन बी कॉल्ड एज थ्रिफ्टी. थ्रिफ्टी फ्रूगल स्पारिंग बहुत रेगुलर फीचर है SSC PO these kind of exams के किसी भी एग्जाम में बहुत दिखते हैं यार कि अगर मैं थ्रिफ्टी हूँ तो मैं कम खर्चता हूँ. और गाइस कुछ और वर्ड हैं जिसमें जैसे हम देखते हैं माइजर पैसिमोनियस. मैं तो कहूँगा भाई इतना बड़ा माइजर है कभी ज़िंदगी में तुम्हें पार्टी नहीं देगा. ही इज सच अ माइजर दैट विल नेवर गिव यू अ पार्टी. ही इज सच अ माइजर दैट विल मैंने देखा आई वर्क विद यू नो द ऑर्गेनाइजेशन मल्टीपल ऑर्गेनाइजेशन सो आई हैव सीन सच पीपल हु आर यू नो टू एन एक्सटेंट अ माइजर. मेरे को लगता है इतने कंजूस होते हैं कभी भी कोई पार्टी कोई भी ऐसी बात नहीं करते हैं. ओके, सो माइजर हो सकता है दोस्तों, पार्सिमोनियस हो सकता है. और अब लोग कहते हैं इनको याद कैसे करें. मेरे को याद है तो आपको भी हो जाएंगे. वेरी वेरी ईजी वे, प्लीज़ स्टार्ट यूजिंग इट. अगर आपको लगता है इफ़ योर फ्रेंड इज़ अ माइजर प्लीज़ कॉल हिम अ माइजर. इफ प्लीज़ कॉल हिम मैं कहूँगा यू आर सच अ निगार्ड दैट यू यू नो यू हैव नेवर गिवन मी अ पार्टी. निगार्ड बोल सकते हो. पेनी पिंचर तो पता ही लग रहा है देखो पिंच कर लेता है. पेनी मतलब पैसा तो पेनी पिंचर हो गया. क्लोज फिस्टेड भी होता है यार दोस्तों जिसने अपनी फिस्ट को क्लोज कर रखा हो यानी जो पैसे को दबा के बैठा हो. ठीक है, क्लोज फिस्टेड तो ये भी हमारे पास हो सकता है गाइस. ठीक है, तो ये हमारे पास कुछ वर्ड है गाइस, पार्सिमोनियस, निगार्ड, पेनी पिंचर. सो दीज काइंड ऑफ वर्ड्स आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जब आप इनको यूज करना चाहेंगे. बस मैंने बोला यूज़ करने का बहुत ही सिंपल तरीका है. आपके घर में कोई बहुत ज़्यादा पैसा खर्चता है प्लीज़ कॉल हिम स्पेंड थ्रिफ्ट. मैंने आदत डाल रखी है जैसे इफ़ आई से स्पेंड थ्रिफ्ट प्रोडिगल यार तुम बहुत प्रोडिगल हो गए हो, तुम बहुत स्पेंड थ्रिफ्ट हो गए हो, तुम बहुत स्क्वांडरर हो गए हो, तुम बहुत एक्स्ट्रावेगेंट हो गए हो. आई कैन नॉट अफोर्ड दैट मच ऑफ एक्स्ट्रावेगेंट लाइफस्टाइल. जैसे कई बार लोग कहते हैं वो उसके पास तो ये तो मैंने बोला भाई आई कैन नॉट अफोर्ड दैट मच ऑफ एक्स्ट्रावेगेंट लाइफस्टाइल. अगर दूसरे के पास भाई अगर BMW है तो आई कैन नॉट अफोर्ड BMW. दैट्स अ एक्स्ट्रावेगेंट लाइफस्टाइल दैट दे लिव.
माइजर होते हैं, कंजूस, फ्रूगल, थ्रिफ्टी क्या हो जाएंगे दोस्तों, आप और हमारे जैसे लोग जो बार बार जिनको सब्जी बढ़ के दाम बढ़ने पर, गैस के दाम बढ़ने पर पेन होता है, दोज आर द फ्रूगल पीपल हु समहाउ यू नो हैंड टू माउथ भी कई बार जीते हैं कई बार। और मैं नहीं कह रहा कि गरीब लोग ही फ्रूगल होते हैं, कई बार बड़े अमीर अमीर लोग भी होते हैं हु डज नॉट लाइक टू स्पेंड मच, उनके पास पैसा बहुत होता है बट वो उस लेवल पे वो खर्चते नहीं है, उन्हें सेविंग में विश्वास होता है। बट जो कंजूस होते हैं, ठीक है, द माइजर, पैसिमोनियस, वो तो बिल्कुल नहीं खर्चते। ठीक है, तो हमने पांच वर्ड देखे जिसके कुछ सिनोनिम्स है गाइज, एक कॉपी पेन बना लीजिए, आई विल स्टार्ट शेयरिंग थाउजेंड्स ऑफ वर्ड्स विद ऑल ऑफ यू। और मैं फिर बोलता हूँ प्लीज रिवाइज, इतना टाइम निकाल सकते हैं दैट वी कैन, मैं क्लासेस में भी एक ही बात बोलता हूँ, 15 मिनट्स इन अ डे इफ यू गिव टू योर वोकैबुलरी, यू विल सी अ ड्रास्टिक थिंग हैपनिंग इन योर लाइफ, यू विल सी यू नो द थिंग्स आर गेटिंग यू नो वेरी वेरी गुड। और वोकैबुलरी इज एन इंटेग्रल पार्ट ऑफ अवर लाइफ, इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ अवर लाइफ। ओके, इट इज़ वेरी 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 इंपॉर्टेंट फॉर इंग्लिश लैंग्वेज, द पीपल कैरिंग साउंड वोकैबुलरी यू नो प्रॉब्ली कैन कन्वे देयर आइडिया इन द बेस्ट पॉसिबल वे। ओके, थैंक यू सो मच, दिस इज़ अ वेरी वेरी शॉर्ट वीडियो लाइक क्रिएटेड बाई मी, माई नेम इज़ दीपक, माई चैनल नेम इज़ इंग्लिश नॉट्स एंड बोर्ड्स, प्लीज कीप ऑन सेंडिंग दिस वीडियो टू अदर पीपल एज वेल, शेयर एज मच एज पॉसिबल सो दैट यू नो अदर पीपल कैन गेट द बेनिफिट आउट ऑफ इट। ओके, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, थैंक यू, बाय।